Hi guys, welcome to my channel. This is Ananya here and you are watching Interia Mata and welcome to a most beautiful home. The most beautiful home. इस घर का मैं एक टूर दूंगी. अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा ना इन डिटेल हमने कैसे इस प्रोजेक्ट को एग्जीक्यूट किया है, आई बटन में वो वीडियो है. This video is going to be about the tour of this home, so come on in. So the moment you enter, we wanted a shoe rack. तो हमें यहाँ पे एक full shoe rack, एक full storage उनको दिया हुआ है. Now this was initially not planned. यहाँ पे ही इनका जो builder का wall था वो यहाँ तक ही था. So we extended this wall and वहाँ पे ही हम लोगों ने पीछे ये cabinet बनाया है. This is a full glass cabinet. तो आपके हाथ में कुछ भी हो तो the moment you enter, आप इसको open कीजिए and you can keep it. So this is the cabinet. You will notice one thing that हर जगह पे हम लोगों ने एक आर्च या फिर कर्व दिया है. So you can call it a arched home. So if you are calling us for the consultancy, you can refer. Can you talk about the arched home? We have seen the design. Okay. On that, what we have done is we have used this fluted glass. अगर आप इधर से देख रहे हो तो आपको पता चलेगा दिस आर यू नो बहुत टाइनी टाइनी फ्लूट्स है इसमें और इससे इट लुक्स लाइक सिल्वर एक पैटर्न एंड इट्स एक आप डिफरेंट डिफरेंट एंगल से देखोगे तो ये डिफरेंट डिफरेंट लगता है. दिस इज अ स्मॉल फ्लूटेड वन. हम लोगों ने हेवी फ्लूटेड वन्स भी काफ़ी जगह पे यूज़ किया है. बिलो दैट वी हैव अ ड्रॉयर. आपके हाथ में चाबी है, कुछ भी है, यू जस्ट ओपन इट एंड यू कैन कीप इट हियर. नीचे वी हैव द शू रैक. नॉट गोइंग टू ओपन इट बट दिस इज the entire cabinet. Here is the beautiful door for the mandir. I just love this face. मुझे इतना अच्छा लगा था ना when we were initially designing. Also मैं screen में आपको 3D दिखा रही हूँ. So we were not sure कि ये actually कैसा लगेगा बनने के बाद. But now you can see how it is looking. We also added the same fluted glass here. ये जो है ये this is from Amazon. तो मैं link down कर दूँगी description box में. You can go ahead and buy it. So ये बीना बहुत बहुत प्यारी लगती है. And for the detailing हम लोगों ने यहाँ पे brass के ही hinges use किए हैं. And because it is also मैंने जैसे बताया था fluted glass है तो अंदर से जो light है वो दिख रहा है. So initially we wanted to have something colorful in terms of light क्योंकि बहुत subtle घर है. So we decided to leave it. So let's open this. Again, the arched home. So this is the arched door. This design is basically inspired by one project. I will try to link that on the description box. But we have done some changes on the design and as per our requirement, हमने ये बनाया है. But arch under arch, it is kind of scenic, right? So this is the mandir. Pretty simple, pretty cozy. और आप ये खोल दो, ये पूरी जगह आपको मिल जाएगी for the puja and all. So this is one of the best mandir we have. I've done so far. Super proud of it. This is the grand living space. I'm so happy the way it turned out. Considering exactly हम लोगों ने 3D पे जो किया था, हमने यहाँ पे replicate किया था. We usually take so much time in designing. आप लोग पूछते रहेंगे कि अनन्या why you take 45 days for designing? Guys, we are a designing firm. We focus on this like every single detailing जो आप यहाँ पे देख रहे हो, the fluted panel, the brass के ऊपर में top जो lining है वो, this light, the sofa colors, the full length curtains, everything. We plan every single thing. And मेरी एक problem है कि जब तक I'm not satisfied, मैं थोड़ा सा इस पर ज़्यादा workout करने लगती हूँ. And again, because we are repeating the arch, we have this beautiful arch done here. इसमें जो हम लोगों ने मिरर लगाया है ना, this is more like a golden tinted mirror, rose gold tinted mirror, and double arched है. So pretty. अगर आप physically कभी भी the palace में आओगे, and if you are visiting this place, you can feel it. So this part is a TV unit. Usually मैं TV units नहीं बनाती.
आपको पता है वी यूजुअली एड अ काउंटर एंड द टीवी यूनिट, बट आई मेड अ टीवी यूनिट फॉर देम बिकॉज दिस लिविंग स्पेस इज सो ग्रैंड एंड सच ए ह्यूज प्लेस वी हैव मेड. तो यहाँ पे अगर मैं ग्रैंड टीवी यूनिट नहीं देती तो वो अच्छा नहीं लगता. सो दिस इज़ वेरी सटल, द कलर इज वेरी सटल एंड वहाँ पे हम लोगों ने एक बड़ा सा टीवी लगाया है. लुक एट दिस आर्ट पीस दैट वी मेड फ्रॉम आवर हैंड. अगेन गो अहेड एंड वॉच द डिटेल वीडियो जहाँ पे आपको सारी डिटेल्स मिलेंगी, बट आई लव इट. मूविंग ऑन टू दिस स्पेस वी हैव स्टोरेज जहाँ पे विशाल ने बहुत अच्छे से बहुत सारे बुक ऑर्गेनाइज करके रखा है. दिस इज हिज स्पेशल स्पेस. तो या वी हैव द बुक, ऑल द बुक्स हियर. दैट्स इट, दिस इज द एंटायर टीवी यूनिट. यू कैन गेट ऑल द इमेजेस आइदर हमारे वेबसाइट में, दैट इज www.intriyamata.com, वहाँ पे सारी इमेजेस आप जाके देख सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं, और हमारे इंस्टाग्राम अकाउंट में भी देख सकते हैं. रील्स, शॉर्ट्स, वीडियोस, सब कुछ आपको वहाँ पे मिलेगा. सो आई विल यू नो ऐड दिस पिक्चर सो दैट यू कैन, इफ यू वॉन्ट टू इम्प्लीमेंट दिस इन योर होम यू कैन गो अहेड एंड यू नो डू दैट. बट हाँ, मुझे क्रेडिट दे देना. ओके, मूविंग ऑन टू दिस स्पेस, दिस इज द ग्रैंड कर्टन वॉल एंड इसको कुछ करना है, ऑब्वियसली कुछ करना है. सो आई डिसाइडेड टू हैव दिस लिट ऑन द सीलिंग और वहाँ से फुल लेंथ कर्टन्स हम लोगों ने ऊपर से नीचे तक दिया है. नाउ व्हेन वी यू नो ऐड पैकेजेस डिज़ाइन हम लोग करते हैं, तब हम लोग वी प्रोवाइड कर्टन्स ऑल्सो. व्हाट यूजुअली वी प्रोवाइड इज वी प्रोवाइड अ शेयर कर्टन एंड अ कर्टन लाइक दिस. दिस इज अ लिनन कर्टन. सो इसमें हम लोगों ने पीछे यू नो कपड़ा भी लगा के दिया है सो दैट ये आपकी पूरी ब्लैकआउट हो जाए. सो जस्ट इन केस आप देखना चाहते हो, ये अगर वो खींच देंगे ना, इट विल बी एंटायरली डार्क. दिस लैम्प 3D में देख रहे हो एज इट इज, मुझे गोल्डन कलर में चाहिए था, नहीं मिला. वी गॉट इट इन सिल्वर, आई लव इट. मुझे बहुत दिनों से एक ऐसा लैम्प किसी को देना था एंड आई गॉट इट फॉर किंजल. आई एम सो हैप्पी, सो हैप्पी. वी हैव प्लेंटी ऑफ से एम्पल अमाउंट ऑफ स्पेस हेयर. पीछे देखिए, we have space here also just in case they want to clean this space. तो हम लोगों ने यहाँ पर भी space रखा है. मैंने ज़्यादा plant नहीं दिया है क्योंकि किंजल and विशाल दोनों doctors हैं, so they don't get lot of time. तो इसके वजह से we have the enough, you know, walking space, cleaning space, minimalistic design, yet super classy. फ्लूटेड पैलिन, ये जो आप देख रहे हो ये डुको में बनाया गया है. इनिशियली वही थॉट कि हम सीमेंट शीट में बनाएंगे, बट उसमें वो लुक नहीं आता जो डुको में आ रहा है. दिस इज़ मैट फिनिश पीयू. आई नो एज अ डिज़ाइनर मुझे डुको नहीं बोलना चाहिए, दिस इज सपोज टू बी द पीयू, बट ये मैट फिनिश में है. दिस इज़ फ्रॉम एशियन पेंट एंड इफ यू कैन नोटिस यहाँ पे और ऊपर में दोनों कलर है, दो डिफरेंट डिफरेंट कलर्स है. तो हमने वही प्लान किया था. ऑन द 3D ऑल्सो यू कैन सी दो कलर्स है यहाँ पे भी हम लोगों ने डिवाइड किया है. दिस इज़ द किचन गाइज, आई एम सो हैप्पी हाउ इट टर्न आउट. सो लोगों को ना ऐसे मौका नहीं दिया जाता है, नो डिज़ाइनर्स को, वो क्लाइंट की तरफ से बहुत रिक्वायरमेंट आती है. देन किंजल की तरफ से एक ही रिक्वायरमेंट थी, किंजल वॉन्टेड अ ग्रे किचन एंड शी वॉन्टेड इट टू बी मिनिमलिस्टिक, बस इतना. बाकी सब उन्होंने मुझ पर छोड़ दिया था. किंजल वी लव यू फॉर दैट. सो वी मेड दिस ब्यूटिफुल किचन, आई एम सुपर प्राउड ऑफ इट. डिज़ाइंस आप देख सकते हो बहुत मिनिमल है, बहुत मिनिमल है. जो काउंटर है, जो टाइल्स है, सब हमारी सिलेक्शन है. आई वॉन्टेड यू नो सटल टाइल्स, तो हम लोगों ने यहाँ पे सतवारी और डिज़ाइन का टाइल्स दिया है. मैट काउंटर, लोग मैट काउंटर के लिए बिल्कुल मना करते हैं. गाइस मैट काउंटर लुक सुपर सुपर नाइस. अगेन द सेम फ्लूटेड पैनल हम लोगों ने यहाँ पे रिपीट किया है. यहाँ पे काफ़ी सारी स्टोरेज दिया है, बहुत स्टोरेज दिया है, बहुत बहुत बहुत. किंजल के पास अभी स्टोरेज है एंड मैं आपको दिखा देती हूँ. ऑल दिस कैबिनेट्स वी हैव प्लान इट, लाइक मैंने किंजल को रिक्वायरमेंट पूछा था उसके हिसाब से हमने प्लान किया है. And these are all soft closure tandem doors. So we have planned it like यहाँ पे दो cabinets है. So यहाँ पे किचन ने बहुत अच्छी तरीके से सब चीज़ें store करके रखा है. If you just want to see a kitchen tour, I will add it on my Instagram में add कर देंगे. So this is you can see the storage. यहाँ पे हम लोगों ने tandem किया है. यहाँ पे हम लोगों ने depth ज़्यादा दी है ताकि वो ज़्यादा बड़े डिब्बे या फिर बड़े बक्से रख सके. And each drawer can take up to 80 kilos. मतलब एक जो drawer है वो 80 किलो तक वेट ले सकता है. And these are from brand Sleek.
सब सॉफ्ट क्लोजर है। यहाँ पे तीन और मैंने दिया है जहाँ पे आप छोटे से बर्तन या फिर छोटे से कटोरी यहाँ पे रख सकते हो। दिस इज़ द मेन ड्रॉयर जहाँ पे आप खाना बना रहे हो, जस्ट नीचे ही ये सारी चीज़ें आप अच्छे से प्लेस कर सकते हो। दिस इज़ अ क्रॉकरी कटलरी, सॉरी दिस इज़ अ कटलरी ड्रॉयर एंड नीचे प्लेट रखने के लिए है। दिस चिमनी इज़ फ्रॉम फेवर, वी गॉट इट लोकली सोर्स्ड, सो ये अगेन यू नो विदाउट टच भी आप इसको काम कर सकते हो। सो दिस इज द चिमनी यू नो लाइक एवरी अदर किचन। अगेन वी हैव लॉट एम्पल अमाउंट ऑफ सर्च लुक, किंजल ने सब कुछ ऑर्गेनाइज किया है एंड ब्यूटिफुल, आई एम सो प्राउड ऑफ किंजल, किंजल यार थैंक यू। सो दिस इज़ अगेन हमने ये भी डिसाइड किया है, ये मुझे ग्रे या फिर ब्लैक कलर का चाहिए था, सो वी गॉट दिस, बिल्डर से हमने कुछ भी नहीं लिया था एंड दिस सिंक ऑल्सो ये भी हमने लिया है। हैंडल जो है ये ना हम लोगों ने ऐसा लगाया है, इस बार थोड़ा सा अलग लगता है एंड लुक्स सुपर प्रीमियम। तो लोग मुझे पूछते हैं यू नो माई कारपेंटर वाज आस्किंग के ये फुल लेंथ लेना चाहिए ना, ये मैंने यहाँ पे 1 फीट का लिया है हैंडल, आप कम भी ले सकते हो ज़्यादा भी ले सकते हो, बट इट डजेंट हैव टू लाइक कवर द एंटायर कैबिनेट, आप थोड़ा सा भी हो तो चलेगा। Moving on to this part, oh my god, so pretty किंजल की किचन is. So again this another cabinet वहाँ पे और यहाँ पे, again यहाँ पे हम लोगों ने wicker basket बनाया है। Guys आप लोग मुझे पूछते रहते हो wicker basket कैसे लगाएं या फिर कैसे यूज़ करें, सो दिस इज़ हाउ यू कैन डू इट, इट्स एक्चुअली वेरी प्रैक्टिकल टू हैव इट। अगेन एक्स्ट्रा स्टोरेज यहाँ पे OTG है, किंजल बहुत अच्छी बेक करती है और यहाँ पे अगेन स्टोरेज, नीचे हम लोगों ने लाइट दिया है। वी मेड दिस डाइनिंग टेबल टू, yes we did, हम लोग पैकेज में डाइनिंग टेबल भी ऐड करते हैं, दिस इज कस्टमाइज्ड फॉर देम एंड दैट्स इट गाइस। दिस इज द फर्स्ट ग्राउंड फ्लोर गेस्ट बेडरूम एंड क्योंकि ये गेस्ट बेडरूम है एंड द रूम साइज छोटा है तो हमने इसको काफ़ी सिंपल एंड सोबर बनाया है। वी डिडंट वांटेड टू हैव लाइक टू मच फर्नीचर इन दिस रूम, सो वी हैव मेड अ फुल लेंथ वार्डरोब एंड हाइड्रोलिक बेड, दो बड़ी सी स्टोरेज साइड टेबल्स एंड पीछे जो आप एक्सेंट वॉल देख रहे हो, वी क्रिएटेड दैट फॉर द एक्सेंट वॉल। वी डिडंट वांटेड टू क्रिएट लाइक बहुत सारी चीज़ें, इंस्टेड वी वेंट अहेड विद दिस हैंड क्राफ्टेड हैंड मोल्डेड एलिफेंट डिज़ाइन जो एक इस रूम को एक ट्रेडिशनल व्यू भी दे रहा है। सो दिस बेडरूम इज़ अगेन वेरी सिंपल, दिस इज़ अ सेकेंड गेस्ट रूम और इफ द पेरेंट्स आर कमिंग दे कैन स्टे हेयर, सो दिस इज़ अगेन अ वेरी सिंपल डिज़ाइन, वी यूज़ लैमिनेट टू डिज़ाइन दिस रूम। अगर आप देखोगे तो इट इज़ अ ह्यूज स्पेशियस रूम, येट इट विल लुक रियली मिनिमल, रियली यू नो लो मेंटेनेंस एंड वी डिडंट फिल्ड इट विद लॉट ऑफ फर्नीचर। वेलकम टू द मास्टर बेडरूम। पहले से ही जब हम लोग डिज़ाइन कर रहे थे, वी वांटेड दिस बेडरूम टू बी रियली रिलैक्सिंग एंड कामिंग वाइब, तो इसकी जो कंसेप्ट है हम लोगों ने वैसे ही रखा था। यू नो यू हैव सीन द इनिशियल 3D, दिस इज़ द 3D, बट आफ्टर यू नो फिनिशिंग दिस इज़ हाउ इट इज़ लुकिंग आउट। आई जस्ट लव द बेडरूम गाइस, दिस इज़ सो प्रिटी, स्पेशली द वॉलपेपर, उसके साथ हम लोगों ने जो केन लैम्प्स लिए हैं एंड द बेड हेडबोर्ड हम लोगों ने बोथ साइड कंटिन्यू किया है। इनिशियल डिज़ाइन में यहाँ पर ड्रेसिंग यूनिट नहीं था, बट देन वी एडेड अ ड्रेसिंग यूनिट एंड पूरे घर पर हम लोगों ने एक आज के पैटर्न जो है वो रन थ्रू किया है, जैसे मंदिर में था, इंटरेंस में, शू रैक में था, फिर लिविंग स्पेस में जो बड़ी सी मिरर थी वहाँ पे भी आप देख सकते हैं कि बहुत बड़ा एक आर्च, दो आर्च हम लोगों ने कंटिन्यू किया है एंड व्हाट वी डिड इज़ वी कंटिन्यू द सेम आर्च हियर इन द मिरर। सो यहाँ पे एक यू नो सिमिलरिटी पूरे घर में रहे, ऐसा नहीं लगे कि आर्च एक ही जगह पर कर दिया और बाकी जगह पर कंटिन्यू नहीं हुआ है। सो वी हैव डन सम रिपीटेशन एंड द कलर कम्बिनेशन वाइज इट इज़ अ वेरी अर्दी ग्रे ईश बेज एंड उसके साथ जो वॉलपेपर है वो जिसे इंस्टॉल हो रहा था, वी वर नॉट श्योर कि हमें क्या वॉलपेपर चाहिए। दिस हैपेंस विद मी एवरी टाइम, आई कैन नॉट यू नो डिसाइड एट टिल एंड कि मुझे कौन से वॉलपेपर लगाना है। सो आई वांटेड टू हैव सम ट्रॉपिकल प्रिंट और इस बार हम गए विद दिस वॉलपेपर। मुझे थोड़े से ज़्यादा यू नो
मुझे चाहिए था कि ये जो प्रिंट्स है वो हर जगह पे रहे, नॉट दिस डेंस. बट जब लगा, आई वॉज नॉट श्योर कि कैसे लगने वाला है, बट आफ्टर सेटअप इट्स लुकिंग रियली प्रिटी. बहुत ही रिलैक्सिंग, बिकॉज किंजल एंड विशाल दोनों डॉक्टर्स हैं, तो दे हैव अ वेरी बिजी लाइफ स्टाइल. तो मैं नहीं चाहती थी कि उनके लिए एक बहुत हेवी एंड गॉडी रूम बने. आई वॉन्टेड टू गिव देम अ रूम जो बहुत कामिंग एंड रिलैक्सिंग हो. आई थिंक दिस रूम इज़ प्रोवाइडिंग एग्जैक्टली दैट. मूविंग ऑन टू दिस पार्ट, द ब्यूटिफुल आर्च मिरर. एक्चुअली मुझे भी आदत नहीं है खुद को इतने बड़े मिरर के साथ देखते हुए. दिस इज़ अन ह्यूज आर्च मिरर, एंड अगेन हमने यहाँ पे फुल कैबिनेट जो है उसको कंटिन्यू किया है. सो ये आर्च मिरर, पीछे हम लोगों ने बैकलाइट दिया है, ये भी हम लोगों ने डुको किया है. एंड मूविंग ऑन टू दिस पार्ट, नाउ कर्टन्स के बारे में एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगी. जब भी हम लोग कर्टन्स लगाते हैं, वी मेक सम मिस्टेक्स, जैसे उसके कलर्स अलग होते हैं या फिर बहुत हेवी कर्टन्स ले लेते हैं. सो मैं आपको बता देती हूँ हमने इस कर्टन के लिए क्या क्या है. दिस इज़ अ नॉर्मल फुल लेंथ कर्टन. ये जो मटेरियल है ये लिनन है, एंड यहाँ पे हम लोगों ने पीछे कपड़ा भी दिया है, तो ये फुल ब्लैकआउट हो रहा है. एंड प्लेन शेयर कर्टन, अगर आपने मुंबई के प्रोजेक्ट देखा होगा वहाँ पर भी हम लोगों ने सेम कर्टन दिया था, एंड इट लुक्ड रियली नाइस. मूविंग ऑन टू दिस पार्ट, वी हैव गिवन देम अ सीटिंग. ये सीटिंग मैं पहले दिन से ही प्लान कर रही थी जब हमने ये पूरा घर देखा था. आई रिमेम्बर मैंने स्टोरी पे भी पोस्ट किया था, एक साल पहले अंडर कंस्ट्रक्शन था, फ्लोरिंग नहीं हुआ था, कुछ नहीं हुआ था, तब उन्होंने हमें कांटेक्ट किया था. बट ये स्पेस देख के मुझे लगा था कि आइदर इसको मुझे कुछ अप करना है, बेडिंग बेड एरिया. इनिशियल हमने सोचा था कि उसको और जो मेन स्पेस है उसको डिवाइड कर दे, लेकिन वी एंड अप डूइंग अ सिटिंग स्पेस, देन अ बेड स्पेस एंड अ वार्डरोब स्पेस. इसको ऐसे डिवाइड किया है. आई रियली लाइक द सिटिंग. मूविंग ऑन टू दिस पार्ट, दिस इज देयर टीवी यूनिट. आई वॉन्टेड टू कीप इट सिंपल बेसिक येट वेरी एलिगेंट. तो कर्टन के लिए हम लोगों ने पेलमेट पूरे रूम में वॉक थ्रू करवाया है. इसमें एडवांटेज ये हुआ है कि देखने में बहुत ही सिमिलर एक बैलेंस लुक आता है. ये आप हाफ वे थ्रू भी मैं ऑफ कर सकती थी, बंद कर सकती थी, लेकिन मैंने नहीं किया, मैंने इसको कंटिन्यू किया है. सो इसमें एक बहुत कोहेसिव एक वुडन लुक दे रहा है जो लाइट वुड कलर है, एंड इट्स लुकिंग रियली नाइस. सो नाउ मूविंग ऑन टू द वार्डरोब. ये उनका प्राइमरी वार्डरोब है जो वो अच्छे कपड़ों के लिए बनाया गया है. यहाँ पे हम लोगों ने हैंडल्स 4 feet फुल हैंडल्स हम लोगों ने लगाया है, एंड उसके साथ फुल वार्डरोब है. एंड यहाँ पे जो बाथरूम है, वॉशरूम है, वहाँ पे भी एक वॉकिंग क्लोजेट हम लोगों ने उनको दिया है. सो वेलकम टू किंजल्स वंडरफुल मास्टर बाथरूम. सो ये जो बाथरूम है वो काफ़ी बिल्डर से ही स्पेशियस दिया गया था, लेकिन व्हाट वी डिड, वी टॉक्ड अबाउट इट, वी चेंज द टाइल्स, वी चेंज द वॉल टाइल्स. अगर आप इधर देखेंगे, सो वी हैव मेड दिस ब्यूटिफुल ग्लास वॉटर फॉर हर. सो इसमें हम लोगों ने फ्लूटेड ग्लास दिया है, जो बहुत ही छोटे छोटे दाने फ्लूटेड होते हैं वो वाली यहाँ पे दी हुई गई है. एंड इसके साथ हम लोगों ने ब्लैक प्रोफाइल शटर लिया है. अंदर ये जो कैबिनेट हमने बनाया है, दिस इज़ entirely made with PVC. Because this is a glass, तो हमने अंदर पे लाइट भी दिया है. दिस इज़ रियली लो मेंटेनेंस, स्पेशली आप आजकल बेडरूम्स में, मास्टर बेडरूम्स में ऐसे ब्यूटिफुल वॉर्डरोब्स बना सकते हो. दे लुक रियली प्रीमियम. एंड इफ यू जस्ट मूविंग टू दिस साइड, यहाँ पे एक ग्लास की स्लाइडर आने वाली है, दैट इज़ स्टिल पेंडिंग. यहाँ पे हम लोगों ने नीचे स्टोरेज बना दिया है. वी हैव गिवन हर अ मिरर जो ऑन ऑफ हो जाता है यहाँ से, एंड शी हैज़ ऑलरेडी स्टार्टेड लिविंग. तो यहाँ पे डेकोरेशन भी किया गया है, और नीचे हम लोगों ने अगेन पीवीसी के कैबिनेट दिया है. सो ओवरऑल ये बाथरूम बहुत अच्छा लग रहा है, स्पेशली जो हमें एक एस्थेटिक था पूरे घर में हमें कंटिन्यू करना था, स्टार्टिंग फ्रॉम द फ्लोरिंग टू द वॉल्स टू द कैबिनेट्स, वो सारे इस बाथरूम में दिख रहा है. सो आई वॉन्टेड टू हैव अ वेरी सूदिंग लैम्प, तो मैंने 2 lamps सिलेक्शन किए थे, एंड फाइनली हम लोगों ने डिसाइड किया कि इसी को हम लोग इंस्टॉल करेंगे. अगेन दिस इज़ अ वेरी ट्रिकी, ऑल्दो ये आजकल बहुत फेमस है, क्योंकि एस्थेटिकली हम सारे जो इन्फ्लुएंसर्स होते हैं, इंस्टाग्राम होता है, पिंट्रेस्ट होता है, हर जगह पे हम लोग इस लैम्प को देखते हैं. दिस इज़ गाइस, बिफोर यू परचेज फ्रॉम एनी वे, जस्ट वॉन्ट टू मैंशन,
कि ये थोड़े से हाई मेंटेनेंस होते हैं एंड जो हम एस्थेटिकली पिक्चर्स में देखते हैं शायद आपको फिजिकली ऐसा ना लगे, बहुत रॉ नेचुरल लुक देता है जो मुझे पसंद है, लेकिन शायद आपके सारे क्लाइंट्स को और आपके मतलब इन जनरल आप अगर परचेस करो आपको नहीं उतना अच्छा लगे, बट आई लाइक इट एंड किंजल लाइक्ड इट, आई थिंक हमारी पूरी टीम को बहुत पसंद आई है। सो दिस वॉज इट गाइज, आई होप यू एंजॉय दिस वीडियो। यहाँ पर मैंने एक डेडिकेटेड मास्टर बेडरूम की टूर दी जो मैं यूजुअली नहीं करती हूँ, एंड ऑब्वियसली दिस इज़ अ स्पेशल रूम फॉर अ स्पेशल क्लाइंट। किंजल एंड विशाल बहुत सपोर्टिव थे, बहुत अच्छे थे, एंड आई थॉट डेडिकेटेडली एक ऐसा वीडियो, एक प्रीमियम येट बहुत कोजी एंड सोफिस्टिकेटेड घर अगर आप बनाना चाहे, बेडरूम बनाना चाहे तो कैसे आप बनाएंगे। इफ़ यू वॉन्ट टू रीच आउट टू अस, दिस इज़ आवर नंबर एंड दिस इज़ आवर ईमेल आई डी, यू कैन गिव अस अ कॉल और हम आपको डेफिनेटली हेल्प करेंगे। हमारे सर्विस ऑल ओवर इंडिया में है। दैट्स इट फॉर टुडे गाइस, सी यू ऑन माय नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय, लव यू ऑल।